Assalamualaikum everyone. So we have this question from May-June 2020, paper 2, variant 2, question number 3A. And this, the interesting thing about this question is that they require you to make an income statement and they have given you a margin in this case. And there is this closing inventory is unknown. So whenever we are making the income statement, we can find out closing inventory in the additional information. But here in this question, they are telling that we don't have a closing inventory. So we'll just read the question. Gok is a wholesaler. He prepares his financial statements to the end of February each year. So at 29th February 2020, Gok's ledger account balances included the following. So they've given you revenue, they've given you purchases, they've given you sales returns, they've given you discount allowed, they've given you wages, they've given you rent and rates, general expenses, irrecoverable debts, insurance, telephone expenses. All of these are expenses, so I'll just make a dot around the expenses here. So discount allowed, wages, rent and rates, general expenses, irrecoverable debts, insurance, telephone expenses. All of these are expenses. Then we have inventory at 1st March 2019, which will be my opening inventory. Then we have drawings, this is cash drawings. Then we have equipment at cost, fixtures and equipment at cost, and then we have provision for depreciation of fixtures and equipment, which is the accumulated depreciation of fixtures and equipment at the start of the year. In the additional information, they are saying Gok did not have time to count and value his inventory on 29th February 2020. His margin is 25%. तो यहाँ पे उन्होंने आपको बताया है कि मार्जिन 25% है और उसको टाइम नहीं मिला है अपनी इन्वेंट्री काउंट करने के लिए. तो अब हमें जो है वो मार्जिन को यूज़ करते हुए क्लोजिंग इन्वेंट्री निकालनी है, जो कि हम इनकम स्टेटमेंट बनाते हुए निकालेंगे. उससे पहले हम सारी बाकी एडिशनल इन्फॉर्मेशन को सॉल्व कर देंगे. इन्होंने यहाँ पे कहा अ लोन ऑफ 60,000 वॉज ऑब्टेन्ड फ्रॉम द बैंक ऑन 1st जुलाई 2019. इंटरेस्ट इज चार्ज एट 7% पर एनम. आपको यहाँ पे पता होगा कि हमारा साल शुरू हो रहा है 1st मार्च 2019 में और एंड होगा 29th फरवरी 2020 पे. और लोन हमने कब लिया है? 1st जुलाई 2019. सो वी कैन काउंट द मंथ्स जिसमें हमें इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा. सो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी. सो दीज आर 8 months. So we need to calculate interest based on 8 months. So 60,000 is the amount of the loan. You multiply this by 7% and इसको हम 8/12 से multiply करेंगे तो इसमें हमारा answer आ जाएगा 2800, जो कि हमारा interest expense है. और interestingly पूरा interest expense owing है, क्योंकि trial balance में interest expense नहीं है. That means हमने interest expense pay नहीं किया है, पूरा interest expense owing है इस केस में. See the third one. The third additional information here says, the third point, the fixtures and equipment are being depreciated at 20% per annum using the reducing balance method. The reducing balance method ka formula main hamesha apne students ko ye batati hu, cost minus accumulated depreciation multiplied by percentage. Percentage here is 20%. Then accumulated depreciation here is 43,200. कॉस्ट हियर इज 120,000. तो इसका मतलब हमारी डिप्रिसिएशन जो फाइंड आउट करेंगे हम इससे वो आएगी 15,360. वेरी सिंपल. देन दे आर सेइंग द इंश्योरेंस इंक्लूड 1500 विच कवर्स द पीरियड फ्रॉम 1st मार्च टू 30th सितंबर 2020. सो 1st मार्च 2020 इज द स्टार्ट ऑफ द नेक्स्ट ईयर, जो कि हमारा कमिंग ईयर है, क्योंकि हम 29th फरवरी 2020 पे इनकम स्टेटमेंट बना रहे हैं. तो मार्च वाले जो टाइम के लिए, मार्च से लेकर सितंबर के लिए जो हमने पे किया है वो हमने एक्स्ट्रा पे किया है. दिस इज प्रीपेड, एंड प्रीपेड को हम कभी भी हमारे इस ईयर की इनकम स्टेटमेंट में इसलिए नहीं लिखते क्योंकि अक्रूअल्स एंड मैचिंग कॉन्सेप्ट ये कहता है कि इफ देयर इज समथिंग दैट यू हैव पेड फॉर द नेक्स्ट ईयर, तो आपने अभी तक सर्विस यूज़ नहीं की है. तो अगर आपने सर्विस यूज़ नहीं की है तो इस साल के एक्सपेंस में हम इसको नहीं लिख सकते. हम इसको नेक्स्ट ईयर के एक्सपेंस में इनकम स्टेटमेंट में लिखेंगे. इसलिए हमने 1500 जो है 4500 से इंश्योरेंस का जो टोटल पे किया था उसमें से 1500 हमने माइनस कर दिया. ठीक है, फिर दे आर सेइंग द इंश्योरेंस इंक्लूड, अच्छा ये कर लिया हमने. उसके बाद दे आर सेइंग ड्रॉइंग्स इंक्लूड अ पेमेंट ऑफ 1660 फॉर गॉक्स पर्सनल टेलीफोन एक्सपेंसेस. तो गॉक ने जो है वो इधर ड्रॉइंग्स के अंदर कुछ इंक्लूड किया है यहाँ पे. ये सॉरी, गॉक ने कुछ
टेलीफोन एक्सपेंसेस गॉक के जो है वो 1660 इज फॉर गॉक्स पर्सनल टेलीफोन एक्सपेंसेस, वन क्वार्टर ऑफ दिस अमाउंट वॉज फॉर बिजनेस यूज. तो दैट मीन्स थ्री क्वार्टर वॉज फॉर हिज पर्सनल एक्सपेंस, वन क्वार्टर वॉज फॉर बिजनेस यूज. तो वन क्वार्टर अगर बिजनेस यूज है तो उसको हम ड्रॉइंग्स में नहीं लिख सकते, वो तो हमें बिजनेस के इनकम स्टेटमेंट में एज एन एक्सपेंस शो करना पड़ेगा. तो हम यहाँ पे लिख देंगे 1 / 4 मल्टीप्लाइड बाई 1660 विच विल गिव मी 415. ये 415 ये गॉग की पर्सनल टेलीफोन एक्सपेंस नहीं है, ये हमारा बिजनेस का एक्सपेंस है. तो हमें ड्रॉइंग्स में से माइनस करना पड़ेगा और इसको टेलीफोन एक्सपेंसेस में हमें ऐड करना पड़ेगा क्योंकि हमारे बिजनेस का ये टेलीफोन एक्सपेंस है. अब हम बनाएंगे हमारी इनकम स्टेटमेंट और मैं आपको क्लोजिंग इन्वेंट्री कैलकुलेट करना सिखाऊंगी व्हेन मार्जिन इज गिवन इन दिस केस. सो वील स्टार्ट विद रेवेन्यू. तो मैं यहाँ पे रेवेन्यू लिख रही हूँ. रेवेन्यू यहाँ पे है 420,000. इसके बाद अकॉर्डिंग टू फॉर्मेट हम लिखते हैं लेस सेल्स रिटर्न्स. लेस सेल्स रिटर्न्स यहाँ पे सेल्स रिटर्न्स है, सवाल के अंदर यहाँ पे सेल्स रिटर्न्स है 12,000. तो मैं इसको सेल्स रिटर्न्स 12,000 माइनस कर दूंगी. तो यहाँ पे अब मेरा नेट सेल्स आएगा 408,000. दिस इज माई नेट सेल्स. नाउ दिस वैल्यू इज बेसिकली इंपॉर्टेंट फॉर मार्जिन ऑल्सो. मैं अभी आपको थोड़ी देर में बताती हूँ. इसके बाद हम लिखेंगे लेस कॉस्ट ऑफ सेल्स. तो यहाँ पे हम लिख देंगे कॉस्ट ऑफ सेल्स. उसके बाद हम लिखेंगे ओपनिंग इन्वेंट्री. ओपनिंग इन्वेंट्री हमारे ट्रायल बैलेंस में गिवन है. यहाँ पे ओपनिंग इन्वेंट्री है 26,700 जो कि हम यहाँ लिखेंगे 26,700. देन वी राइट हियर एड परचेजेस. सो वी सिंपली एड परचेजेस बिकॉज परचेजेस यहाँ पे हमें डायरेक्टली दी हुई है 311,400. तो मैं यहाँ पे 311,400 ऐड कर दूंगी. 311,400. उसके बाद वी नीड टू सी वी डोंट हैव एनी कैरेज इनवर्ड्स हियर. We don't have any purchases, returns here. We don't have any drawings of goods here. तो इसका मतलब हमारा cost of sales section complete है. We just need to find out closing inventory from here, which we'll find out in a bit. But if you guys know, we don't know the closing inventory ना. तो closing inventory हमारा यहाँ पे star है. जो हमें नहीं पता वो जो हम फाइंड आउट करेंगे. इट्स एन अननोन वैल्यू. आई डोंट नो दिस. बट द टोटल ऑफ ओपनिंग इन्वेंट्री एंड परचेजेस इज सिंपली 338,100. और ये अननोन चीज को मैंने एज इट इज लिख दिया. इसके साथ साथ मैं यहाँ पे लिख दूंगी लेस क्लोजिंग इन्वेंट्री. बट इट्स अननोन फॉर नाउ. बट यू डोंट हैव टू वरी अबाउट इट. आई मीन आई एम गोइंग टू कैलकुलेट इट इन अ बिट. सो लेस क्लोजिंग इन्वेंट्री यहाँ पे लिख रही हूँ मैं. तो अगर मुझे क्लोजिंग इन्वेंट्री नहीं पता तो मुझे कॉस्ट ऑफ सेल्स भी नहीं पता, वो भी तो अननोन होगी फिर. एंड देन ग्रॉस प्रॉफिट भी मुझे नहीं पता होगा क्योंकि मुझे कॉस्ट ऑफ सेल्स नहीं पता. लेकिन मुझे मार्जिन पता है. अब मार्जिन यहाँ पे 25% है. तो मैंने आपको ये बात सिखाई है कि जब भी मार्जिन दिया हुआ होता है क्वेश्चन में तो हम सेल्स को अज्यूम करते हैं 100%. तो यहाँ पे रेवेन्यू जो है वो के 100% होना चाहिए. और क्योंकि हमारे पास यहाँ नेट रेवेन्यू है, सेल्स रिटर्न्स माइनस होने के बाद नेट रेवेन्यू इज इम्पॉर्टेंट, जिसको हम नेट सेल्स भी कहते हैं. नेट सेल्स इसलिए इम्पॉर्टेंट है बिकॉज रेवेन्यू 420 तो था लेकिन हमारे कस्टमर्स ने 12,000 की गुड्स हमें वापस कर दिए थे. इसलिए हमारे लिए इम्पॉर्टेंट जो रेवेन्यू है वो 408,000 है. सो 408,000 बेसिकली यहाँ पे है 100%. ठीक है, क्योंकि रेवेन्यू इज 100% व्हेन मार्जिन इज गिवन. एंड बिकॉज ग्रॉस प्रॉफिट इज 25% एंड रेवेन्यू माइनस कॉस्ट ऑफ सेल्स, रेवेन्यू माइनस कॉस्ट ऑफ सेल्स इज इक्वल टू ग्रॉस प्रॉफिट. सो ग्रॉस प्रॉफिट इज 25, कॉस्ट ऑफ सेल्स इज x, रेवेन्यू इज 100. तो दैट मीन्स x इज 75%. दैट मीन्स कॉस्ट ऑफ सेल्स इज 75% एंड ग्रॉस प्रॉफिट इज 25%. तो 75% पे इक्वेट करके मैं इसको यहाँ पे कॉस्ट ऑफ सेल्स निकालूंगी. मैं 25% से अगर इसको इक्वेट करती तो ग्रॉस प्रॉफिट आ जाता. 75% से कर रही हूँ तो कॉस्ट ऑफ सेल्स आएगा. जब मैं इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगी तो मुझे एक कॉस्ट ऑफ सेल्स इधर मिलेगा मेरा. That will be 306,000. So x will be equal to 306,000. यहाँ पे मैं लिख दूंगी 306,000. और फिर मेरा जो इनकम स्टेटमेंट का जो ग्रॉस प्रॉफिट होगा वो होगा 102,000 विच इज 408,000 माइनस 306,000. और अब देखें 306,000. सो देर वॉज दिस ओपनिंग इन्वेंट्री प्लस परचेजेस 338,100. इसमें से कुछ माइनस हुआ
तो हमारा आंसर रह गया 306000। तो इसका मतलब अगर हम 338100 - 306000 करेंगे तो हमें हमारी क्लोजिंग इन्वेंट्री मिल जाएगी जो कि यहाँ पे 11700 है। ठीक है, सो 338100 - 306000 मैंने किया तो मुझे 11700 मिला जो कि मेरी क्लोजिंग इन्वेंट्री है। अब इसको ग्रॉस प्रॉफिट लिख देंगे बिकॉज 102000 इज माई ग्रॉस प्रॉफिट। And then I need to write add other incomes, but incomes are not there in the question. कोई भी income नहीं है, फिर हम directly लिख देते हैं okay less other expenses और less expenses भी लिख सकते हैं इसको, तो हम यहाँ लिख देंगे less expenses और फिर हम यहाँ पे one by one expenses लिख देंगे। तो यहाँ पे हमारा सबसे पहला expense है discount allowed which is 9000, so I'll write here discount allowed and I'll write here 9000। उसके बाद मेरे पास एक एक्सपेंस है वेजेस जो कि 12,360 है, उस पर कोई एडजस्टमेंट नहीं है, डायरेक्टली लिख देंगे वेजेस और यहाँ लिख देंगे 12,360। उसके बाद मेरा एक एक्सपेंस है रेंट एंड रेट्स, उस पर भी कोई एडजस्टमेंट नहीं है तो डायरेक्टली लिख देंगे 11,750 रेंट एंड रेट्स एंड आई विल राइट हियर 11,750। Then I have another expense, irrecoverable debts. General expenses. General expenses पे भी कोई adjustment नहीं है, directly लिख देंगे यहाँ पे general expenses 4220। और उसके बाद हमारे पास एक expense है irrecoverable debts जो कि 8600 है, उसको भी directly लिख देंगे, उसके अंदर भी कोई adjustment नहीं है। irrecoverable debts 8600 for irrecoverable debts। Then we have insurance जिसके अंदर हमारे prepaid minus करना पड़ेगा, तो हम यहाँ पे insurance लिखेंगे और insurance में से हम यहाँ पे brackets में लिखेंगे 4500 - 1500 which will give me 3000 for insurance and then and for telephone expenses हम यहाँ पे लिखेंगे 4565 + 415, तो मैं यहाँ लिखूँगी telephone expenses और मैं यहाँ ब्रैकेट में लिखूंगी 4565 + 415 विच विल गिव मी अ वैल्यू ऑफ 4980 जो कि हमारे टेलीफोन एक्सपेंसेस हैं फॉर दिस बिजनेस। देन वी हैव डेप्रिसिएशन जो कि हम कैलकुलेट कर चुके हैं, डेप्रिसिएशन ऑफ फिक्स्चर्स एंड इक्विपमेंट। ओके, सो वी हैव फाउंड आउट डेप्रिसिएशन व्हेन वी वर सॉल्विंग द एडजस्टमेंट्स। यहाँ पे 15,360 आया था तो यहाँ हम 15,360 लिख देंगे। That is my depreciation expense, depreciation of fixtures and equipment. Then we need to total this. एक expense मैंने अभी तक नहीं लिखा है जो कि मैं अभी profit from operations से minus करूँगी, that is the interest expense. यहाँ पर total आएगा 69,270 total of all the expenses. Then when you subtract gross profit में से हम expenses सारे minus करेंगे तो हमें मिलेगा profit from operations जो कि होगा 32,730। और यहाँ हम लिखेंगे प्रॉफिट फ्रॉम ऑपरेशंस। उसके बाद हम यहाँ लिखेंगे लेस इंटरेस्ट एक्सपेंस, यहाँ पे लेस इंटरेस्ट एक्सपेंस लिखेंगे और लेस इंटरेस्ट एक्सपेंस जब हम माइनस करेंगे तो हम इंटरेस्ट एक्सपेंस भी कैलकुलेट कर चुके थे व्हाइल वी वर सॉल्विंग द एडजस्टमेंट्स। यहाँ पे इंटरेस्ट एक्सपेंस होगा 2800 जो कि हमने पहले सॉल्व करते हुए कैलकुलेट कर लिया था, इसमें से 2800 माइनस करेंगे तो हमारा प्रॉफिट फॉर द ईयर आएगा और प्रॉफिट फॉर द ईयर यहाँ पे आएगा 29,930। इसको हम लिख देंगे प्रॉफिट फॉर द ईयर एंड दैट्स इट फॉर दिस क्वेश्चन। सो द इंटरेस्टिंग थिंग अबाउट दिस क्वेश्चन वॉज दैट इट वॉज एन इनकम स्टेटमेंट एंड इट रिक्वायर्ड यू टू यूज द मार्जिन टू कैलकुलेट क्लोजिंग इन्वेंट्री जो कि हमने कैलकुलेट किया इस क्वेश्चन में। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।